हमदर्द जोशीना एक बहुत ही इफ़ेक्टिव जाने माने हर्बल कॉफ एंड कोल्ड रेमेडी है। ये 100% अल्कोहल फ्री प्रोडक्ट है। इसका प्राइस फ़िलहाल के लिए 120 रुपया है 200 ml बोतल के लिए। ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक मेडिसिन स्टोर या फिर ऑनलाइन में भी इजीली मिल जाएगा। इसमें मुख्य रूप से अलसी, तुलसी, बुर्गबानसा, दिमाबूटी, तुखम खातमी, मुलेठी जैसे इंग्रेडिएंट डाले गए हैं। इस मेडिसिन को कोल्ड एंड कॉफ में, गले की खराश में, स्नीजिंग में यूज किया जा सकता है। इसको 10 ml लिक्विड को 100 ml पानी में मिला के खाली पेट दिन में 2 बार लिया जा सकता है। छोटे बच्चों को हाफ डोज ऑफ एडल्ट में दिया जा सकता है। इसके कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। ऐसे ही यूजफुल वीडियो के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।